We will somewhat discuss about last lecture, okay, in 2 to 3 minutes only. Okay, guys, so in the last lecture, what we have seen, okay, the first lesson, okay, and MCQs of that. But actually our target was to complete 2 chapters at a time, okay, in a lecture. But what I did was I explained you total topic, whole topic that you have already gone through many times for the exam also and for a year also, okay. So today I will just go through the MCQs of the second and the third lesson, all right. So am I audible to everyone, those who have joined late? ओके फाइन, तो आज हम क्या करेंगे, आज हम सीधा एमसीक्यू पर जाएंगे और उस एमसीक्यू के जो ऑप्शंस वगैरह होंगे उसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा डिस्कस करेंगे उसके बारे में, ओके. एंड पिछली क्लास की तरह पूरा चैप्टर हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि वो चैप्टर में आपने बहुत बार उसको पढ़ा है, ओके, एग्जाम के लिए. ओके, तो हम शुरू करेंगे अभी. आर यू रेडी फॉर इट? ओके मैत्रेय, ओके, व्हाट अबाउट अदर्स? ओके गाइस, ओके, सो लेट मी शेयर माय स्क्रीन फर्स्ट ऑफ ऑल टू ऑल ऑफ यू here, okay. So is it visible to everyone? Snehal Shinde, okay. Harsh Sawant, okay. 23 viewers are here, I think. 20 to 23, okay, all right. Okay, so this is the MCQs from the second lesson, that is historiography and Indian tradition. Okay, in the first lesson we studied about historiography and the development about this historiography in the Western countries. So now we will see about the Indian tradition. All right. So I hope this screen is visible to everyone. Okay, okay. Okay, well. Okay, so the first MCQ is the earliest known written documents of historical nature found in India dated to dash. Okay, so they are saying that the earliest, okay, means which is, we can say, which ancient one, okay, earliest written known documents of historical nature, okay, that found in India. So for there are 4 objective options for it, okay. First one is 3rd century BCE, that is Emperor Ashok Maurya's time. Second, 7th century CE, 1st century, and the 3rd millennium BCE, that is the Harappan civilization's time. So can anybody give the answer for this? I'll just have a look over there, comment section. Okay, some saying D, some saying A. Okay, I think some network issue here. Okay, so guys, basically the correct answer is A. So many of you has given the right answer, okay. So we found the known written documents in the 3rd century BC, that is the Emperor Ashok Maurya's time, okay. So make it clear about it, that is the earliest known documents in India, okay, historical nature. So the second MCQ is, the seeds of subaltern history are found in dash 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 historiography. So what can be the answer for it?
Can you tell the meaning of subaltern history? That is option A is regarding nationalistic history, B is Marxist history, C is feminist, and third is last one is Orientalist history. So give the proper answer if you know. Seeds of subaltern history are found in Dalgish historiography. Okay. So you guys are totally aware of it, right? It is the second, that is the Marxist history. Subaltern means it is about the lowest class of the society. Okay, subaltern class. Yes, it is bottom most, right? Perfect answer, Anvay Mayekar. So those who have studied well for the 10th class, okay, or 10th exam, okay, obviously they remember everything. Next one is, the Jiauddin Barani has stated the purpose of historiography in his book ... Okay, so you can see some similar names over here. A Tabakat E Okay, the third, Jiauddin Barani has stated the purpose of historiography in his book Tabakati Min Nazri, Tariq-e-Firuzshahi, Tariq-e-Mubarakshahi, and Tuzuki-Timuri. So what can be the expected answer, okay, or the correct answer? Jiauddin Barani. Okay, Tariq-e-Firuzshahi. Anvay Mayekar was given the answer for next also, that is the Tariq-e-Firuzshahi. All right. Actually, I will give the answers, okay? I will show the answer after completing this total interaction, okay? Because here I am using PDF and I think I am not able to mark it right over here. Okay, I am not able to write. So the second option for third MCQ, option B is correct. That is Tariq-e-Firuzshahi. Jiauddin Barani, Tariq-e-Firuzshahi. Now fourth one is, colonial historiography was used to ... First one is, first of all, you should understand what is colonial historiography. Basically, colonial historiography is nothing but the history of India written in colonial era, okay, by the British peoples. So the colonial historiography was used to ... A, restore of pride in ancient glory of India and self-esteem of Indian readers. B, facilitate research in ancient Indian literature and history. Option C is, justify the colonial British rule. All right. And the D option, none of the above. So tell me the correct answer over here. Option C. That is to justify the colonial rule. So basically, Angrezi log jo the, unhone hamare bare mein jo history likhi initial. So it was totally tilted towards the colonial era for justifying it. It means they were not actually respecting our culture, our society, our country, our history. Okay. So that's why whatever the history they have written, what they tried in that historical writings, they tried to justify that, yes, Indian people are very uncivilized. Okay. They don't know anything. They are not modern or anything. They have no proper education system, likewise. So, sorry. So they justified that for these peoples, okay, sorry guys for the disturbance, okay. So the Britishers who write down the history, they told us, or they write down that, yes, we people should be here
to make these people literate. Okay, that's why this colonial really rule is good for these people. So they were justifying the British rule over the India. All right, is it clear to everyone? Hello, am I audible? So anybody having any issue here, any doubt? Okay, there are 29 people over here, almost. Okay, Sahil, Jagannath, Anuj, okay, all right. So guys, the fifth MCQ is, in the post-independence era, along with the writings of dynastic histories, Dardash histories were also being written. Okay. मतलब जो इंडिपेंडेंस के पहले का जो इरा था ओके उसमें क्या हुआ था अलोंग विद राइटिंग्स ऑफ डायनेस्टिक हिस्ट्रीज. डायनेस्टिक हिस्ट्रीज मतलब पिछले जमाने में क्या होता था कि हिस्ट्री मतलब क्या होता था कि कौन सा राजा आया ओके वो उसने क्या क्या कैप्चर किया कहाँ कहाँ इन्वेजन किया उसको कितने डिफीट किया नेक्स्ट कौन सा एम्परर आ गया किंग आ गया ओके सो दिस इज नथिंग बट डायनेस्टिक हिस्ट्री. बट इन द पोस्ट इंडिपेंडेंस इरा means after we got the independence along with the writings of dynastic histories ye dynastic history jo hai emperor king inke bare mein to likha hi jaane laga lekin uske alawa bhi the dynastic histories were also being written matlab niche jo options the unme se kuch jo histories hai wo bhi likhni ja rahe ja ho gayi thi shuru ho gayi thi kya kya tha cultural history social or economic or all of the above so can anybody tell me the answer for this along with the writings of dynastic histories dynastic histories were also being written matlab ye bhi likhi ja rahi thi along with the dynastic histories fifth number mcq yes d option is correct so you guys are clear obviously okay it means after the independence people come to know that history is not only a dynastic history we should also write down about the culture of the different peoples history of this cultural history social history and also history of the economy okay from the different periods different centuries okay the next was the sixth one the Dardash confirmed that Indians had mastered the art of writing as early as the 3rd millennium before Christ era okay और परहस बिफोर दैट मतलब डाइडश कंफर्म्स मतलब ये चीज है एक चीज है ओके वो कंफर्म करती है कि इंडियन पीपल जो थे उन्होंने जो राइटिंग की आर्ट थी ओके लिखने की जो कला थी ओके वो मास्टर कर ली थी मतलब उसमें वो बहुत ज्यादा प्रोफिशिएंट हो गए थे बहुत ज्यादा वो होशियार हो गए थे ओके एज अर्ली एज 3rd millennium BC मतलब जो क्राइस्ट इरा है उससे भी 3000 साल पहले ओके 3rd millennium BC मतलब उससे भी 3000 साल पहले और उससे भी पहले कदाचित उससे भी पहले इंडियन जो पीपल थे उन्होंने राइटिंग की जो कला है वो हासिल की थी वो उसमें मास्टर उन्होंने हासिल की थी ओके सो द एग्जाम द ऑप्शंस आर ए एपिक्स रामायण एंड महाभारत नेक्स्ट वन इज बी इंस्क्रिप्शंस ऑन हरप्पन सील्स एंड अदर आर्टिफैक्ट्स Option C is inscriptions on coins, and option D is edicts of Emperor Ashok Mauryas. Okay, ये जो options दिए गए हैं उसमें से किस option से ये पता चलता है कि Indian people में ये जो art of writing थी वो बहुत early, बहुत ही पहले ही उन्होंने हासिल कर ली थी. Option 6. Inscriptions of the Harappan seals and the other artifacts. Anushka Thakur. Okay, it is correct option. Sahil More, Jagannath Patil. So apart from all these people, there are many people, but they are not responding over here. Okay, this session should be interactive, guys. All right. So I need the answers from all of you. So basically, option A is correct. That is inscriptions of the Harappan seals and the other artifacts. Okay. यहाँ पर एक चीज गौर करने लायक है कि
हरप्पन सिविलाइजेशन जो थी उसका जो कालखंड है, उसका जो पीरियड है वो क्या है, 5,000 साल पहले है। और अगर 5,000 साल पहले आज से है, लेकिन अगर हम क्राइस्ट ईरा से शुरू करें तो उससे 3,000 साल पुराना है। ओके, क्योंकि 2,000 साल तो अब तक हम चल रहे हैं, उससे भी पुराना ये जो कला है आर्ट राइटिंग की वो हमने हासिल की थी, उससे ये पता लगता है। ओके, सो इज इट क्लियर टू एवरीवन अबाउट दिस? या इट इज ऑप्शन बी, बट यू हैव व्हाट यू हैव टू रिमेम्बर इज इंस्क्रिप्शंस ऑफ द हरप्पन सील्स। ओके, ऑप्शन ए बी सी डजंट मैटर एक्चुअली, बिकॉज इन द एग्जाम दे विल नॉट डायरेक्टली आस्क ओके दैट ऑप्शन बी इज देयर और नॉट, मे बी दे विल गिव द ऑप्शन डी एज अ हरप्पन सील्स एंड आर्टिफैक्ट्स। ओके, सो व्हाट यू हैव टू राइट डाउन प्रिशा, यू हैव टू रिमेम्बर इज Inscriptions of the Harappan seals and the other artifacts. Okay, is it clear? Okay, I hope it is clear to everyone now. Okay, good. Clever people. Much before onset of subaltern ideology, similar thoughts were expressed by dash dash dash. Now, subaltern ideology क्या है? Subaltern ideology है कि समाज में जो बॉटम मोस्ट क्लास होता है, जो बॉटम मोस्ट पीपल रहते हैं, ओके, उनके बारे में अगर कोई हिस्ट्री लिखता है, कोई आइडियोलॉजी लिखता है, ओके, तो उससे कहते हैं सबअल्टर्न हिस्ट्री और सबअल्टर्न आइडियोलॉजी। ओके, ये जो सबअल्टर्न आइडियोलॉजी डेवलप हुई उससे भी पहले, ओके, क्या हुआ था, इंडिया में कुछ लोग थे जिन्होंने इन लोगों के बारे में लिखा था। ओके, तो समाज में सबाल्टर्न लोग कौन होते हैं? दलित होते हैं, शूद्र होते हैं। ओके, तो इसके बारे में किन किन लोगों ने लिखा था? ओके, सो कैन यू टेल मी, मच बिफोर द ऑनसेट ऑफ सबाल्टर्न हिस्ट्री, मतलब सबाल्टर्न हिस्ट्री शुरू होने से पहले, ये आइडियोलॉजी थी उसका राइज होने से पहले ही भारत में कुछ लोग थे इंडिया में, उन्होंने उनके बारे में लिखा था पहले ही, तो कौन वो लोग थे? कैन यू टेल मी ए एंड सी, दैट इज डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर एंड महात्मा फुले, महात्मा ज्योतिराव फुले। सो दिस इज द करेक्ट आंसर, दैट इज ऑप्शन कैन बी एनीथिंग, ओके, बट व्हाट यू हैव टू रिमेम्बर, महात्मा फुले एंड द डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर, ऑप्शन ए एंड ऑप्शन सी, दैट इज हियर बी ऑप्शन इज करेक्ट, नो ऑप्शन सी इज करेक्ट, राइट। नाउ नेक्स्ट एमसीक्यू इज, द कंसर्न फॉर मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, मोड्स ऑफ प्रोडक्शन एंड इंडस्ट्रियल रिलेशंस वी आर एट द सेंटर इन दिस राइटिंग्स ऑफ डैश डैश हिस्टोरियंस, मार्क्सिस्ट, सबअल्टर्न, फेमिनिस्ट एंड नेशनलिस्टिक। सो कैन एनीबॉडी टेल मी, क्या किस हिस्टोरियंस के राइटिंग्स में मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, मोड्स ऑफ प्रोडक्शन एंड इंडस्ट्रियल रिलेशन जो है थे, ओके, ये जो चीजें होती है ये सेंटर में थी, वो केंद्र में थी उनकी राइटिंग में, तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? यस, इट इज परफेक्ट आंसर, मार्क्सिस्ट इज द करेक्ट आंसर, बिकॉज कार्ल मार्क्स हैज जनरेटेड द आइडिया ऑफ मार्क्सिस्ट हिस्ट्री और मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी। एंड इन द मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी क्या होता है, उसमें उसमें होता है जो नीचे का जो बॉटम का क्लास होता है कि वह व्हाट वी कैन से, इसके अलावा समाज में जो उत्पत्ति करने के, उत्पादन करने के जो साधन होते हैं, इंडस्ट्री हो गई, उसमें से जो रिलेटेड वर्क होता है, क्लास होता है, उनके जो प्रॉब्लम्स होते हैं, ओके, तो ये सब उस हिस्ट्री में आता है, मार्क्सिस्ट की हिस्ट्री में। ओके, सो ए इज द करेक्ट ऑप्शन, मार्क्सिस्ट हिस्ट्री। नाइंथ इज, इन द मिडेवल इंडिया द हिस्टोरियंस इन द कोर्ट्स ऑफ मुगल मुस्लिम रूरल्स वेर इन्फ्लुएंस्ड बाय डैश हिस्टोरियोग्राफी। सो गाइस, वी नो दैट इन द मुस्लिम्स, सो मुस्लिम रूरल्स दैट इज द मुगल, ओके, दे वेर कम फ्रॉम अरब एंड पर्शियन एरिया, सो दैट्स व्हाई व्हाट एवर द हिस्ट्री दे हैव रिटन इन द मिडेवल टाइम, इट इज ऑब्वियस दैट ऑप्शन सी इज करेक्ट फॉर द 9-1, दैट इज Arabic and Persian influence was on the historiography, because obviously Muslims were Arab people.
okay, and Persian people. It means Iran, Iraq, Saudi Arabia, the people coming from the Iran, Iraq, Afghanistan, likewise this. So that was the whatever the history they have written, they influenced by Arabic and Persian historiography. Number 10 is Dardash is very important from the viewpoint of critical historiography. So for 10 number, what is the correct answer? Dardash is very important from the viewpoint of correct critical historiography. Now critical historiography क्या होती है, आपको ये मैंने बताया है, आपने ये पढ़ा है पिछले साल. तो पीछे नीचे क्या दिया है, बुक दिए है, और जिस बुक में क्रिटिकल हिस्टोरियोग्राफी की जो क्राइटेरिया फुलफिल किए है वो होगा करेक्ट आंसर. सो द करेक्ट आंसर विल बी डी, दैट इज अबू फजल्स अकबरनामा. सो दिस इज द बुक रिटन ऑन द अकबर. ओके, दिस इज द बुक रिटन ऑन द अकबर एंड this book book is written with the proper critical analysis of historical facts. इसमें जो कुछ दिया हुआ है अकबर पे, अकबर के बारे में, तो उसको चेक किया है, उसको एग्जामिन किया है. ओके, उसके बारे में जो लिखा है वो सब कुछ उसी तरह से आया है, इसलिए उसे क्या कहते हैं, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम द व्यू पॉइंट ऑफ क्रिटिकल हिस्टोरियोग्राफी. ये मिडिवल पीरियड का टाइम है, मुगल जो टाइम था, मुगल पीरियड जो था, हमारे रूल था इंडिया पे, वहां पर जो हिस्टोग्राफी हुई है उसमें से ये जो अकबरनामा जो है अबू फजल्स, उसमें बहुत अच्छी तरह से हिस्ट्री लिखी गई है, बहुत ज्यादा क्रिटिकल तरह से एग्जामिनेशन होकर. नाउ नेक्स्ट वन इज 11. डायडश हैज एक्सप्लेन द बैकग्राउंड ऑफ राइज ऑफ मराठा एम्पायर इन ग्रेट डिटेल्स इन हिज बुक द राइज ऑफ मराठा पावर. सो गाइज, वॉट कैन बी करेक्ट आंसर फॉर दिस? डायडश हैज एक्सप्लेन द बैकग्राउंड ऑफ राइज ऑफ मराठा एम्पायर इन ग्रेट डिटेल्स इन द बुक ऑफ द राइज ऑफ मराठा पावर. वॉट इज द करेक्ट आंसर? कैन एनीबडी टेल मी? जस्टिस महादेव गोविंद राणे. ओके, वैष्णवी कोर्ट, इट इज परफेक्टली राइट आंसर. आर्या गोजरे, अनवय मयेकर, ओके, दिया माधवी, कृष्णा जैन, अनुष्का ठाकुर, यस, इट इज करेक्ट आंसर. सो जस्टिस मतलब वो न्यायमूर्ति थे, न्यायाधीश थे, न्यायमूर्ति महादेव गोविंद रानोड़े. इन्होंने एक बुक लिखी, उसमें क्या लिखा उन्होंने, मराठा साम्राज्य का उदय कैसे हुआ वो सब लिखा है. नेक्स्ट वन इज राइटिंग्स बाय डैश ऑन इंडियन हिस्ट्री शो अ समवॉट इम्पार्शियल ट्रीटमेंट ऑफ द सब्जेक्ट. ओके, व्हाट इज 12 नंबर? राइटिंग्स बाय डैश हिस्टोरियोग्राफर, ओके, एंड ही हैज रिटन इंडियन हिस्ट्री एंड इन हिज बुक ही हैज शोन समवॉट इम्पार्शियल ट्रीटमेंट ऑफ द सब्जेक्ट. मतलब गाइज, हमने पढ़ा था कि जो अंग्रेज लोग थे उन्होंने क्या किया था हमारे देश के बारे में, हमारे लोगों के बारे में जो हिस्ट्री लिखी थी वो क्या लिखी थी, इट वॉज not with the respect, they were not respecting our culture and our history. But unme se bhi ek kya keh sakte hain, unme se bhi ek historian tha, us historian ne kya kiya tha, jo bhi history india ke bare mein likhi thi, okay, usme unhone pura nyay diya tha, pura respect kiya tha india ka bhi, okay, unhone kya kiya tha, pura respect kiya tha. Okay, I think presentation is not visible. Yes, I think it is visible now. So correct answer is William Wilson Hunter, that is option B. Okay, make it clear that William Wilson Hunter was one historian. He was a British historian, but he has respected Indian culture, Indian history, and he has given justice to the writing. Right? So that's why it is impartial. उन्होंने पार्शलिटी नहीं, उन्होंने कुछ भेदभाव नहीं किया, ओके, इंडियंस के साथ. Basically it is answer over here. So guys, next one is the 13 number. Pick out the wrong pair. अभी नीचे कुछ चार ऑप्शन दिए, उसमें क्या दिया है, कुछ बुक्स दिए है, बखर,
और वो बखर किस बारे में है वो आगे दिया हुआ है। ऑप्शन ए इज होलकरांची कैफियत। ओके, ये एक बखर है, उसमें क्या दिखा है, लिखा है अबाउट द होलकर्स एंड देयर कॉन्ट्रीब्यूशंस टू द मराठा रूल। ये तो करेक्ट है। ओके, अगर आपको याद होगा तो ये जो पेयर है होलकरांची कैफियत, उसमें क्या लिखा गया है, ये जो होलकर थे और उनका मराठा रूल के लिए जो कॉन्ट्रीब्यूशन था वो लिखा गया है। ये सही है। पानीपत ची बखर बैटल ऑफ पानीपत, ऑब्वियसली इट इज राइट। सी इज भाऊ साहिबन ची बखर रेन ऑफ छत्रपति राजाराम महाराज, आई थिंक इट इज रॉन्ग। सभासद बखर रूल ऑफ छत्रपति शिवाजी महाराज। सो गाइज बेसिकली ऑप्शन सी इज अ रॉन्ग पेयर। ओके, ऑप्शन सी इज अ रॉन्ग पेयर बिकॉज इन भाऊ साहिबान ची बखर छत्रपति राजाराम महाराज के बारे में कुछ लिखा गया नहीं। ओके, उसमें पानीपत की जो लड़ाई है, पानीपत का जो बैटल था, उसके बारे में ही भाऊ साहिबान जो बखर है उसमें लिखा गया है। सो सी ऑप्शन इज रॉन्ग ऑप्शन। सो नेक्स्ट ऑन 40 नंबर इज द स्टाइल ऑफ राइटिंग दर डैश इज क्वाइट क्लोज टू कॉन्सेप्ट ऑफ मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी। हितोपदेश, पंचतंत्र, रजत रंगिणी एंड हर्षचरित। 40 नंबर, कैन यू गिव द आंसर? द राइडर स्टाइल ऑफ राइटिंग, ओके, इज क्वाइट क्लोज टू कॉन्सेप्ट ऑफ मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी। ओ नॉट दिस, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी इज करेक्ट। आर्या गोजरे, यू हैव कंप्लीट गिवन राइट आंसर। दुर्विश झिमसे राइट आंसर। जगन्नाथ पाटिल, अनुष्का ठाकुर, यस इट इज करेक्ट ऑप्शन। So it means you people are interactive, okay, and you people are giving option answers over here, and you have studied well, I think. That's why you are able to give answer. Krishna Jain is also there. So option D is correct. So Rajat Rangini, see here guys. Okay, in the Rajat Rangini, it is one of the book, okay, and the style of this writing of this book is quite close to the concept of modern historiography. अभी मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी में क्या होता है, हमने देखे है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी क्या होते हैं। साइंटिफिक पर्सपेक्टिव होता है, उसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उस क्वेश्चन को आंसर करते हैं विद प्रॉपर एविडेंसेस। ओके, उसके बाद उसमें हिस्ट्री लिखी जाती है। तो रजत रंगिनी जो है उसमें भी सेम चीज का इस्तेमाल हुआ है। ओके, नाउ नेक्स्ट वन इज बिकॉज ऑफ द डिस्कवरी ऑफ डैश द एंटिक्विटी ऑफ इंडियन हिस्ट्री could be traced to 3rd millennium BC or even earlier. So the Harappan civilization is the correct answer for this. इसी तरह का एक क्वेश्चन हमने देखा है, राइट? 15 नंबर जो क्वेश्चन है उसके बारे में हमने पहले भी दिखा है कि हड़प्पन सिविलाइजेशन जो थी वो कहाँ थी, उसका पीरियड क्या था। 3rd millennium BC मतलब आज से 5000 साल पहले। ओके, आज से 5000 ईयर अर्लियर। सो फ्रॉम दिस हरप्पन सिविलाइजेशन, हरप्पन डिस्कवरी, वी कैन इजिली सी दैट इंडियाज एंटिक्विटी और इंडियाज हिस्ट्री इज वेरी ओल्ड। ओके, सो फॉर द 15 नंबर आंसर ए इज करेक्ट, दैट इज हरप्पन सिविलाइजेशन। ऑप्शन नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज 16 नंबर। अकॉर्डिंग टू डैश संस्कृत वॉज द मोस्ट एंशंट लैंग्वेज of the Indo-European language. Option A, Friedrich Massmuller, B, Sir William Jones, C, Edward Said, D, none of the above. So can anybody tell me the correct answer for 16 number? According to dash dash, Sanskrit was the most ancient language. Yeah. Anushka, it is perfect answer. Durvesh, ओके, मेनी ऑफ यू हैव गिवन करेक्ट आंसर। अनवे मयकर, जगन्नाथ पाटिल, वैष्णवी फोटो। ओके, सो गाइज वेरी गुड। सो मैक्स मुलर हैज गिवन अस और टोल्ड अस दैट संस्कृत इज अ मोस्ट एंशंट लैंग्वेज, ओके, ऑफ इंडो यूरोपियन लैंग्वेज। मतलब इंडिया और यूरोप में जो भी लैंग्वेज प्रेजेंट है, अभी है, एग्जिस्ट करती है, उसमें से संस्कृत इज अ ओल्ड लैंग्वेज, ओल्डेस्ट लैंग्वेज, एंशंट लैंग्वेज। 17 नंबर इज नोटेबल इंडियन हिस्टोरियंस हु अडॉप्टेड मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी फ्रेमवर्क आर डैश दामोदर धर्मानंद कोसंबी, राम शरण शर्मा,
रंजित गुहा, कॉमरेड शरद पाटिल. So can anybody give me the answer? Notable Indian historians who adopted the Marxist ideology. दामोदर धर्मानंद कौशंबी, बी सी डी. आंसर क्या हो सकता है आपके मुताबिक? डाइनोविज. हु इज दिस? योर माइक इज ओपन. नो एक्चुअली करेक्ट आंसर इज ए, दैट इज दामोदर धर्मानंद कौशंबी. Okay, it's okay, but Dinoviz, I don't know your name actually. But remember, okay, while class is going on, if you are said to open mic, then and then only open, okay? So basically, the proper answer for the Marxist ideological framework is Damodar Dharmananda Kosambi. Okay, it is the correct answer. Remember it. Next one is, Dadash, published in 1882, is acknowledged as the first feminist book in India. Feminist matlab, wo sri ke baare mein, sriyon ke hakkon ke baare mein, women's ke rights ke baare mein likha jata hai aur unke baare mein padha jata hai. So one of the book, niche char book diye hai, okay, usme se aapko batana hai ki kaun sa book 1982 mein publish hua aur usme wo first feminist book hai India ka. नंबर 18, यस, स्त्री पुरुष तुलना. म्हणजेच मराठी मध्ये याचा अर्थ जर आपण घेतला तर काय होईल, स्त्री आणि पुरुषांची त्या बुक मध्ये तुलना करण्यात आलेली आहे. ओके, बेसिकली सो द ऑप्शन ए इज करेक्ट फॉर इट, स्त्री पुरुष तुलना. नंबर 19 इज, इन द एन्शंट पीरियड इन इंडिया, मेमरीज ऑफ एन्सेस्टर्स, सोशल ट्रांझिशन्स एज वेल एज माइथोलॉजिकल लोअर we are preserved with the help of Dadash manuscript, inscriptions, oral recitals, natural rocks, copper plates. So can you tell me, in the ancient period, matlab prachin kal mein bharat mein jo apne ancestor hai unke jo social transitions hote hai unki jo information hai mythological information jo hai wo kaise store ki jati thi aur kaise preserve ki jati thi, kya bata sakte hai? Wo manuscript likhte the ya wo inscriptions और नेशनल लॉ पर किया करते थे यार, ओरल रिसाइटल्स थे. ओरल मतलब कुछ सॉन्ग्स हो गए, कुछ स्टोरीज हो गई. ओके, लाइकवाइज दिस. सो द करेक्ट ऑप्शन फॉर 19 इज, यस, ऑप्शन सी इज करेक्ट, दैट इज द ओरल रिसाइटल्स. क्योंकि प्राचीन काल में, एंशियंट पीरियड में जो लिखने की कला थी वो एग्जिस्ट नहीं करती थी, वो डेवलप नहीं हुई थी एंशियंट टाइम्स में. तो लोग क्या करते थे, बोल के, ओके कह के, गाना सुना के अपने पूर्वजों का ज्ञान जो है वो आगे आगे दिया करते थे. नंबर 20 इज, बाबर द फाउंडर ऑफ मुगल एम्पायर रोट एन ऑटोबायोग्राफी एंटाइटल डैडश, दैट इज बाबर की कैफियत, तारीख ही बाबर शाही. ओके, तबाकती बाबरी और तुजुकी बाबरी. सो द आंसर फॉर दिस इज वेरी वेरी इजी, तुजुकी बाबरी इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस. तो बाबर ने अपना जो आत्मचरित्र लिखा है उसका नाम क्या है? तुजुकी बाबरी. ओके, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, डैडश वॉज द फर्स्ट डायरेक्टर जनरल ऑफ द आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया. पहला डायरेक्टर जनरल कौन था ब्रिटिश, ओके, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का ब्रिटिश रूल में? नंबर 21, माउंट स्टोर एल्फिनस्टोन, विलियम जोन्स, सर जॉन मार्शल, सर अलेक्जेंडर कनिंगम. व्हाट इज द करेक्ट आंसर? ऑप्शन डी, दैट इज द सर अलेक्जेंडर कनिंगम वॉज द फर्स्ट डायरेक्टर जनरल ऑफ आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया. 22 नंबर इज, नेशनलिस्टिक राइटिंग्स इन महाराष्ट्र वी आर इंस्पायर्ड बाय डैडश. महादेव गोविंद रानडे, रामकृष्ण गोपाल भंडारकर, विष्णु शास्त्री चिपळूणकर, विनायक दामोदर सावरकर.
So can anybody tell me for the 22nd or 22 number MCQ, nationalistic मतलब राष्ट्रवादी लिखान, राष्ट्रवादी लिखान मतलब हमारे देश में, देश के बारे में glory, pride, okay, उसके बारे में लिखना, हमारे ancestor के बारे में, हमारी history के बारे में, हमारे culture के बारे में बहुत ज्यादा respect, pride हमें होना, उसे nationalistic history कहते हैं, okay? उसमें महाराष्ट्र में कौन किसके वजह से इंस्पायर हुए थे लोग? ओके ऑप्शन सी सेइंग, पीपल आर सेइंग ऑप्शन सी, विष्णु शास्त्री चिपळूणकर. इज इट रियली करेक्ट आंसर फॉर दिस और इट इज विनायक दामोदर सावरकर? व्हाट डू यू थिंक? Why do you think is the correct option? Option D or option C? Okay, good. Guys, 23 number is the Dadash historiography helped in the triggering of the independence movement of the Indian people against the British. Nationalistic, subaltern, Marxist, Orientalist. Basically, nationalistic history. Okay. Nationalistic historiography helped. क्योंकि nationalistic में क्या हुआ था कि लोगों ने अपने देश के बारे में लोगों को जागरूक किया था, हमारे संस्कृति के बारे में, हमारे सत्ता के स्वयं के स्वराज्य के बारे में. तो उसका आंसर है ऑप्शन ए, नेशनलिस्टिक हिस्टोरियोग्राफी. 24 नंबर क्या है? डैडाश वेयर अमंग द हिस्टोरियंस ऑफ औरंगजेब टाइम्स हुज अकाउंट्स आर इंपॉर्टेंट सोर्सेस ऑफ द हिस्ट्री. अभी मुगल हिस्ट्री के बारे में औरंगजेब के टाइम में कुछ हिस्टोरियंस थे, कौन थे? ऑप्शन बी और ऑप्शन सी इज करेक्ट. हसन निजामी, मिनहन सिराज, आमिर खुसरा, याहिया बिन अहमद शिरदिंदी. What is the correct answer according to you? Mughal time में, औरंगजेब के time में. Yes, it is correct option, option C. Now the last MCQ from this lesson. The writings of British officials in India about Indian history display strong influence of Dadash. Okay, the colonial policies of British. Option D is the correct answer. Critical historical narrative. ओके, ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने इंडिया के बारे में जो हिस्ट्री लिखी उसमें किसका इन्फ्लुएंस था? उसपे इन्फ्लुएंस था ब्रिटिश कॉलोनियल पॉलिसीज ऑफ ब्रिटिश. ओके, उन्होंने ना क्रिटिकल हिस्टोरिकल नरेटिव लिखा हमारे बारे में, ना उन्हें हमारे बारे में क्यूरियोसिटी थी, हमारे कल्चर के बारे में रिस्पेक्ट था, कुछ नहीं था. उन्होंने सिर्फ कॉलोनियल पॉलिसीज के चलते इन्फ्लुएंस में आकर भारत के बारे में, हिस्ट्री के बारे में गलत सलत लिख दिया. ओके, so guys, this was about the second lesson. Now we will go for the third lesson. Okay guys, so the answers for the all the questions are here. For first, 3rd century BC. For second, Marxist. One thing I will do, I will just scroll this page. And when you will open the YouTube video, okay, when it will get uploaded, you can easily go through it. Okay, go through it. See here, C 4, 5, 6, answer for 7, answer for 8, 9, 10, 11. Okay, you can pause when you will need the answer for it. Okay, guys. So these are the answers. We have less time available. Okay, that's why what we will do, we will go like this. Okay, so Snehu Shinde, Sneha Shinde, is it okay? Okay, okay, good. अभी हम तीसरे लेसन का MCQs देखेंगे. जिसका लेसन क्या था? Applied history. उपयोजित इतिहास त्याला मराठी मध्ये म्हटला जात. ओके, जस्ट वेट 1 to 2 मिनिट्स.
Just wait a minute. Okay guys, so you can now see here. Okay, so can you see the screen? Is it audible? Am I audible and the screen is visible? Okay, good. It means you are awake. Sahil Moria, Vigna Pawar, okay, Anushka Thakur, all of you. So here is the third lesson, that is the applied history. So from that first question is Dadash is known as public history. Okay, fast answer de sakte aap log yahan se. Okay, aapko pata hai ye sab, hum lete hai aapke, yahan par revision bhi ho jayegi, aapko pata bhi chalega. Kya hai answer? Answer ye, it is applied history. Okay, public history, right? It is correct answer. Many of you already aware about it. Very good, nice. So this is the sign that you people are serious about the exam and you people are giving proper attention. Second ones, let's see. The Srishti Institute of Art, Design and Technology at Dadash in India has an independent department named Center for Public History. Itthe kai dilai, yahan par kya diya hua hai? Srishti Institute of Art, Design and Technology, ये एक इंस्टीट्यूट है, ये कहाँ पर है? ओके, और उसमें ऑलरेडी क्या दिया है, इंडिपेंडेंट डिपार्टमेंट है सेंटर फॉर पब्लिक हिस्ट्री के बारे में. ये दिल्ली में है, ये हैदराबाद में है, ये बेंगलुरु में है या मुंबई में है, आपको ये ध्यान में रखना है. क्या हो सकता है आंसर बी टू का? यस, इट इज परफेक्ट आंसर बाय ऑल ऑफ यू. बेंगलुरु, यस यस यस. Okay, many people, 1, 2, 3, 4, 5, okay, almost all of you have given the correct answer, Bangalore. So yes, Srishti Institute of Art, Design and Technology, kaha par hai? Bangalore mein hai. Third one is, all the discipline including history, archaeology, sociology, anthropology, political science, economics, etc. have their origin in dash dash. Matlab ye aap jo sare subject dekh rahe hai. क्या क्या हिस्ट्री है, आर्कियोलॉजी है, सोशियोलॉजी है, एंथ्रोपोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमी, ये सब जो सब्जेक्ट है इसका ओरिजिन क्या है? ओके, क्या ये फिलोसॉफी है, क्या ये इकोनॉमिक्स है, क्या ये हिस्ट्री है, क्या ये पॉलिटिकल साइंस है, क्या है इन सब का ओरिजिन? यस, फिलोसॉफी को हिंदी में, मराठी में क्या कहते हैं आपको पता है? No, it is not अर्थशास्त्र. उसको तत्वज्ञान कहते हैं. तत्वज्ञान मतलब कुछ ज्ञान की बात है. ओके, जो चलती आ रही है, लोग बता रहे हैं. ओके, ये सब. या अनवय मयकर, इट इज करेक्ट आंसर. ओके, तो इस तत्वज्ञान से ही, इस फिलोसॉफी से ही ये ऊपर के जो सारे सब्जेक्ट है उनका ओरिजिन हुआ है. ओके, सो रिमेम्बर दिस. नेक्स्ट वन इज द हिस्ट्री ऑफ डैश helps us in understanding the changes and their causes in the field of agriculture production, commodity production, architecture and engineering. मतलब नीचे जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से किस चीज की हिस्ट्री हमें मदद करती है, किसमें समझने के लिए, क्या समझने के लिए? चेंजेस एंड देयर कॉजेस. ओके, बदल और उसके जो किस वजह से जो बदल आ रहे हैं उसके कारण क्या है? एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में बदल आ रहा है उसका कारण क्या है? कमोडिटी प्रोडक्शन में, आर्किटेक्चर में, इंजीनियरिंग में बदल हुए है, वो कैसे हुए है? ओके, तो ये किसकी हिस्ट्री से हमें पता चलता है? क्या ये इंडस्ट्री एंड कॉमर्स की हिस्ट्री से पता चलता है, या फिलोसॉफी की, या टेक्नोलॉजी की, या मैनेजमेंट की स्टडी से हमें पता चलता है कि ये चेंजेस आए हैं, कैसे आए, कब आए हैं इंजीनियरिंग में? यह सही है, टेक्नोलॉजी इज द करेक्ट आंसर. क्यों है टेक्नोलॉजी? क्योंकि टेक्नोलॉजी कैसे कैसे विकसित हुई, कैसे डेवलप हुई, अगर ये हिस्ट्री हमें पता है तो हमें पता चलेगा कि एग्रीकल्चर में ट्रैक्टर कब से शुरू हो गए. पहले बैल यूज करते थे, घोड़े यूज करते थे, उसके बाद
आर्किटेक्चर कैसे डेवलप हुआ, इंजीनियरिंग कैसे डेवलप हुई, ये सब टेक्नोलॉजी की बदौलत ही हो सकता है। दैट्स व्हाई टेक्नोलॉजी इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस। फाइव नंबर इज द ग्लोबल एजेंसी द डैश हैज अनाउंस्ड सम डायरेक्टिव्स विद द ऑब्जेक्टिव ऑफ प्रमोटिंग द कल्चरल एंड नेचुरल हेरिटेज। दिस इज द सिंपलेस्ट क्वेश्चन, इजिएस्ट क्वेश्चन, ओके इन दिस, ओके इट इज द इजिएस्ट क्वेश्चन। दैट नीचे कुछ ऑर्गेनाइजेशन के नाम दिए गए हैं, यूनिसेफ, यूएनओ, यूनेस्को एंड डब्ल्यूएचओ। इसमें से कौन सी को ग्लोबल एजेंसी है, वो क्या करती है, वो सम डायरेक्टिव्स मतलब कुछ डायरेक्शन हमें बताती है इसके लिए, एक ऑब्जेक्टिव को सर्व करने के लिए, फॉर द प्रमोटिंग कल्चरल नेचुरल हेरिटेज। क्या है पांच नंबर का आंसर हो सकता है? यस अथर्व शुक्ला, यू हैव सम डाउट व्हाट इज अबाउट, एंड द यूनेस्को इज द करेक्ट आंसर। यूनेस्को का लॉन्ग फॉर्म क्या है? यूनाइटेड, यू फॉर यूनाइटेड, एन फॉर नेशंस, ई फॉर एजुकेशनल, एस फॉर साइंटिफिक, सी फॉर कल्चरल एंड ओ फॉर ऑर्गेनाइजेशन। दैट इज यूनाइटेड नेशंस एजुकेशनल साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन। यस यस अथर्व, इट इज फॉर द चिल्ड्रंस वेलफेयर, यूनिसेफ। If you want to help for this organization, you can donate to UNICEF also. Okay, Atharva. By online mode, you can make a payment or donation for the people, for these people, so that UNICEF will use that money for the betterment of the children. Okay. So, UNESCO is the correct answer for this. That is the promoting the cultural and natural heritage. Sixth one is the excavation as Ur. Ur is one of the city. वहां पर उत्खनन किया गया था, वहां पर excavation किया गया था. So it was conducted by Dadesh. Sir William Jones, Sir Albert Einstein, okay, Sir Leonardo Uli, so Leonardo da Vinci. क्या हो सकता है correct answer? Albert Einstein ने तो वो excavation नहीं किया था, हमें पता है. लियोनार्डो दा विंसी वो एक पेंटर था, ओके, और वी कैन से एक आर्टिस्ट था, उन्होंने भी नहीं किया है। लियोनार्डो दा उली हो सकता है आंसर, बी और डी में। तो करेक्ट आंसर क्या है? सो करेक्ट आंसर है बी, सर लियोनार्डो उली, ओके रिमेम्बर दिस। सो आपको आंसर इलिमिनेट करना भी सीखना चाहिए। आइंस्टाइन नहीं हो सकता, लियोनार्डो दा विंसी नहीं हो सकता, विलियम जोन्स एक हिस्टोरियन है, उन्होंने हिस्ट्री लिखी है, ओके, लेकिन लियोनार्डो दा उली में क्या किया है, उन्होंने उर में एक्सक्रीशन किया है। सेवन नंबर क्या है? द नेशनल आर्काइव ऑफ इंडिया इज इन दिल्ली, कोलकाता, मुंबई एंड चेन्नई। कहां पर है? राष्ट्रीय संग्रहालय, आर्काइव मतलब वहां पर क्या होते हैं, डॉक्यूमेंट स्टोर होते हैं, वहां पर पुरातन काल के जो डॉक्यूमेंट है, जो फिल्म होगी, उसकी जो कुछ बुक्स होगी, वो सब वहां पर प्रिजर्व एंड कंजर्व किया जाता है। तर वो नेशनल आर्काइव कहां पर है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज दिल्ली। यू पीपल ऑलरेडी नो इट बिकॉज यू हैव गिवन प्रॉपर अटेंशन व्हाइल स्टडिंग इट, ओके, सो वेरी गुड, शाबाश एवरीबॉडी। आठ नंबर का क्या है? दी म्यूजियम, डैश म्यूजियम ऑफ कोलकाता वॉज फाउंडेड बाई एशियाटिक सोसाइटी इन 1814 CE। सो एशियाटिक सोसाइटी क्या है? ये एक प्रकार की यूरोपियन पीपल है, यूरोपियन लोग है। उन्होंने क्या किया था कि भारत के बारे में उनको रिस्पेक्ट थी, भारत की हिस्ट्री के बारे में, कल्चर के बारे में, तो उन्होंने क्या किया था, दी म्यूजियम कोलकाता में फाउंड किया था। किसने किया था? राजा शिवाजी नेशनल सर्जन इंडियन। ये क्या है, ये नीचे कह दिया है म्यूजियम दिए गए हैं, उसमें से कौन सा म्यूजियम कोलकाता में फाउंड किया गया था बाय एसेटिक सोसाइटी? इंडियन म्यूजियम, सालारजंग म्यूजियम, नेशनल म्यूजियम और राजा शिवाजी म्यूजियम, विच म्यूजियम इज देयर? यस इंडियन म्यूजियम इज द करेक्ट आंसर, राइट? यस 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 अनुष्का, वैष्णवी एंड अथर्व, करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी, इंडियन म्यूजियम एट कोलकाता वॉज एस्टेब्लिश बाय, फाउंडेड बाय एशियाटिक सोसाइटी इन 1814। नाइन नंबर, द कॉन्सेप्ट ऑफ नेचुरल हेरिटेज गिव्स इंपॉर्टेंस टू थॉट ऑफ
die dash, सिंप्लिसिटी, स्कार्सिटी, बायोडायवर्सिटी एंड प्राइड, क्या हो सकता है करेक्ट आंसर? चलिए पट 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 पट, यस नेचर मतलब क्या है, वहां पर बायोलॉजी होती है, बायोडायवर्सिटी होती है, तो आप यहां से रिलेट कर सकते हैं, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आया तो आप ऐसा रिलेट कर सकते हैं। ओके 10 नंबर, द डायडश नेशनल पार्क इज लिस्टेड इन द मिक्स्ड टाइप वर्ल्ड हेरिटेज साइट बाय यूनेस्को। मिक्स टाइप मतलब क्या, कल्चरल एज वेल एज नेचुरल। ओके नीचे चार नेशनल पार्क दिए गए हैं, उसमें से कौन सा नेशनल पार्क ये कल्चरल भी है और वो नेचुरल भी है? ओके खंग चेंग डोंगा, चेंग झोंगा, ओके वेरी डिफिकल्ट प्रोनाउंस, काजीरंगा, सुंदरबन एंड कोलोरेडो, क्या करेक्ट आंसर है 10वीं के लिए? गाइज काजीरंगा, आई थिंक काजीरंगा इज नॉट करेक्ट आंसर, आई थिंक ऑप्शन ए इज करेक्ट आंसर, ऑप्शन ए इज करेक्ट आंसर। सो कांग चेड झोंगा, दिस इज अ नेशनल पार्क लिस्टेड इन अ मिक्स टाइप वर्ल्ड हेरिटेज साइट। नाउ नंबर 11 इज देयर, द इंडियन म्यूजियम एट डाई डैश वॉज फाउंडेड बाय एशियाटिक सोसाइटी इन 1884। अभी देखिए 11 नंबर का आप बता सकते हैं कि नहीं, देखता हूँ, दिल्ली है, कोलकाता है, मुंबई है और चेन्नई। इंडियन म्यूजियम एट डाई डैश वॉज फाउंडेड बाय द एशियाटिक सोसाइटी, यस कोलकाता इज करेक्ट आंसर, बिकॉज ओके गाइस, सो कैन यू लिसन टू मी, हियर टू मी, एम आई ऑडिबल, इज माई स्क्रीन विजिबल टू एवरी वन? ओके गाइस, सो बिकॉज ऑफ सम प्रॉब्लम एक्चुअली आई वॉज आउट ऑफ द मीटिंग और द क्लास। ओके सो हियर इज द करेक्ट आंसर इज कोलकाता, 11 नंबर। नाउ 12 नंबर, द अर्लिएस्ट म्यूजियम इन द वर्ल्ड वॉज डिस्कवर्ड इन द एक्सक्वेशन एट सिटी ऑफ डाई डैश, दिल्ली, हरप्पा, ऊर एंड कोलकाता। So correct answer is Ur, and I think everybody knows the correct answer. Earliest museum in the world. So it was discovered by the Sir John Woolley, Mr. Woolley. Okay. Yes, Ur is the correct answer. Woolley. It was by Sir Woolley. 13 number. Jantar Mantar is located at Jaipur, Rajasthan, Assam, Kerala. कहाँ पर है Jantar Mantar? It is a tourist place. It is in Jaipur. Correct answer. Atharva, Jaishnavi, Diya. Correct answer. Number 14. National Film Archive of India is located in Daidash. Raigad, Pune, Satara, Nagpur. National Film Archive India mein kaha par located hai? Kya aap bata sakte hai? Option B keh rahe hai kuch log Pune mein keh rahe hai. So the correct option is B. That is Pune. Pune में क्या है, फिल्म के बारे में, इंडिया के जो फिल्म है आज तक बने हुए है शुरुआत से लेकर अब तक, उनके बारे में जो कुछ डॉक्यूमेंट है, जो कुछ आर्काइव में डॉक्यूमेंट रखने होंगे, कुछ सीडी रखनी होगी, डीवीडी, कुछ उनका कॉपीज, वो सब वहां पर है पुणे में। सो 15 नंबर का क्या है, टाइप ऑफ कल्चरल हेरिटेज इंक्लूड्स एंशियंट साइट्स, बिल्डिंग्स, आर्टिफैक्ट, मैन्युस्क्रिप्ट। सो नीचे कुछ टाइप दिए है किसके, कल्चरल हेरिटेज के, तो किस प्रकार के कल्चरल हेरिटेज में, इन विच टाइप ऑफ कल्चरल हेरिटेज दैट इंक्लूड्स एंशियंट साइट्स, बिल्डिंग, आर्टिफैक्ट्स, मैन्युस्क्रिप्ट।
means physical objects are here. So it is tangible. Tangible means we can touch them, and intangible is opposite of that. It means we cannot touch them. We can just hear about it. We can just experience about it. सोलह नंबर क्या है? The red place where old documents, official records, old films, etc. are preserved and stored is called as म्यूजियम, आर्काइव, कॉम्प्लेक्स, टॉम्ब. क्या कहते हैं? जब जहां पर भी कहां पर डॉक्यूमेंट वर्ड आएगा, ऑफिशियल रिकॉर्ड का वर्ड आएगा, तो वहां पर क्या होता है, म्यूजियम का वर्ड आएगा, सॉरी फिल्म का वर्ड आएगा, तो आपको पता होना चाहिए कि डॉक्यूमेंट्स आर्काइव में स्टोर किए जाते हैं, म्यूजियम में नहीं. म्यूजियम में क्या होता है, म्यूजियम में पत्थर हो सकते हैं, म्यूजियम में आर्टिफैक्ट हो सकते हैं, म्यूजियम में कुछ अदर चीजें हो सकती है, लेकिन आर्काइव ये क्या होता है, ओल्ड डॉक्यूमेंट्स होते हैं, ऑफिशियल रिकॉर्ड भी होता है. इज इट क्लियर टू एवरीवन? इफ इन एग्जाम इफ देयर इज अ वर्डिंग ऑफ डॉक्यूमेंट फाइल्स, ओके, तो आपको क्या लिखना है, आर्काइव. सत्रह नंबर, द लार्जेस्ट दैट इज द लार्जेस्ट एंड ओल्डेस्ट म्यूजियम इन इंडिया, ओके, विच इज द लार्जेस्ट एंड ओल्डेस्ट म्यूजियम इन इंडिया. ऑप्शन सी इज द करेक्ट ऑप्शन, ओके. आई ऑल्सो वॉज समवॉट कंफ्यूज. दैट इज इंडियन म्यूजियम. सो इंडियन म्यूजियम वॉट एस्टेब्लिश्ड एट कोलकाता बाय द एशियाटिक सोसाइटी इन 1840. सो सत्रह नंबर इज आई थिंक क्लियर टू एवरी वन. जो एसेटिक सोसाइटी का जो म्यूजियम है वो सबसे पुराना है इंडिया में. 1814 में ये फाउंड किया गया था कोलकाता में. अठारह नंबर क्या है, डैडश इंक्लूड्स स्टडी ऑफ वेरियस फैक्टर्स इन्वॉल्व इन द चेन ऑफ प्रोडक्शन लाइक मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, ह्यूमन रिसोर्स, प्रोसेस प्रोडक्शन, चेन ऑफ मार्केट. यह सब आएगा मैनेजमेंट स्टडी में, ओके. ह्यूमन रिसोर्स मतलब मैन पावर का मैनेजमेंट, प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन का मैनेजमेंट, चेन ऑफ मार्केट का मैनेजमेंट, सेल्फ मैनेजमेंट. तो ये आएगा मैनेजमेंट स्टडी में, क्या होता है, ये सब फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं. 19 नंबर का है, डैडश इज द ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन दैट गिव्स सम डायरेक्टिव फ्रॉम यूनेस्को इज द करेक्ट आंसर फॉर इट. ओके, नैथनियल वेलिच द डैनिश बॉटनिस्ट वॉज द फाउंडर ऑफ द फर्स्ट क्यूरेटर ऑफ द डैडश इंडियन म्यूजियम, इंडियन सोसाइटी, इंडियन म्यूजियम, कल्चरल सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी. क्या करेक्ट आंसर है बीस के लिए, क्या आप बता सकते हैं बीस के लिए क्या करेक्ट ऑप्शन है? यस, क्यूरेटर मतलब क्या, कौन सी चीज कहाँ पर होगी, कहाँ पर होनी चाहिए, ये सब लिखना, ओके, ये डिसाइड करना और वहां पर वो चीज लिखना. सो डी इज द करेक्ट आंसर. नाउ 21 नंबर, द फुल फॉर्म ऑफ यूनेस्को इज डैडश. टेल मी व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ यूनेस्को. आई हैव जस्ट टोल्ड यू दिस अबाउट फुल फॉर्म. कैन बी व्हाट कैन बी करेक्ट आंसर? ऑप्शन सी क्या है मुझे देखने दो. यूनाइटेड नेशंस, आई थिंक ऑप्शन ए एंड बी में कुछ का ऑप्शन होगा, ओके. ए एंड बी में क्या है, ए, ऑप्शन ए इज करेक्ट. क्या है ये ऑप्शन, यूनाइटेड नेशन. यूनाइटेड नेशंस मतलब यूनाइटेड नेशन की एक ऑर्गेनाइजेशन है. यूनाइटेड नेशंस एजुकेशनल मतलब शिक्षा के बारे में, साइंटिफिक मतलब विज्ञान के बारे में, और कल्चरल और संस्कृति के बारे में जो ऑर्गेनाइजेशन काम करते हैं उसको कहते हैं यूनेस्को. 22 नंबर क्या है, कल्चरल एंड नेचुरल हेरिटेज मैनेजमेंट इज अ मेन एस्पेक्ट ऑफ डैडश हिस्ट्री अप्लाइड फेमिनिस्ट मार्क्सिस्ट और सबाल्टर्न. सो करेक्ट ऑप्शन इज अप्लाइड.
क्योंकि ये लेसन का नाम ही अप्लाइड हिस्ट्री है और नेचुरल और कल्चरल हेरिटेज है, अप्लाइड हिस्ट्री का ही पार्ट है, क्योंकि हिस्ट्री का नॉलेज करके ही हम उसको प्रिजर्व एंड कंजर्व करेंगे, नेशनल आकाश कल्चर सर, हेरिटेज। आकाश सर, यस सर, हाँ, आप एक्चुअली आप शायद समझ नहीं पाए, वी वर सपोज टू स्टॉप 10 मिनट्स बिफोर। तो अभी आपको जैसा भी है क्लास रोक देते हैं, क्योंकि नेक्स्ट क्लास इज इन लाइन। तो आपका ये ओके जो ओके पोर्शन ओके है, हाँ सर, आप अगली बार कंटिन्यू करिए। और एक इम्पोर्टेंट चीज, आपके ये जो PDF है मुझे, या PPT जो भी है, रेगुलर बेसिस पे भेजते रहिए, क्योंकि हमको बच्चों के साथ शेयर करने हैं बाद में आखिर में, तो हम सब स्टोर कर रहे हैं। ओके, ठीक है सर, ठीक है। अभी स्टूडेंट्स एक्सट्रीमली सॉरी, मैं एकदम बीच में ही सर को भी रोक रहा हूँ, मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा है, बट दूसरे सर मुझे फोन किए और मैं वैसे ही दोनों क्लास में प्रेजेंट हूँ, तो प्लीज लीव दिस क्लास इमीडिएटली एंड ज्वाइन इन नेक्स्ट मिनट टू द अदर क्लास, जब मैं लिंक एडिट करके आपके जीमेल में भेजूंगा। तो प्लीज लीव फास्ट ओके आकाश सो सर, सॉरी, प्लीज। गाइस, यस यस, ज्वाइन। या प्लीज प्लीज लीव द क्लास, सब लोग जल्दी जल्दी, नुपुर जल्दी क्लास लीव करिए। मेरे को समझ में नहीं आता, एडिट करते हैं।